Hello everyone, I welcome you all to the video lecture series of Analog Circuits. Subject code is KEC-402 and here we are in lecture number 23A. So in the previous lecture, hum logon ne start kiya tha frequency response of common emit amplifier as well as common source amplifier. And what type of frequency response we have already derived, that is low frequency response. So low frequency response, both configuration ka hum log dekh chuke hain. Now from this lecture we will start high frequency response. We will talk about high frequency response, jiske andar sabse pehli cheez jo aap dekhenge wo dekhenge what is Miller's theorem, Miller's equivalent circuit kaise banaya jata hai, jisse hum apna high frequency response start karenge. Aur kaun si configuration hum yahan pe discuss karne wale hain, we will discuss common emitter configuration high frequency response, right? So chaliye start karte hain high frequency response of common emitter amplifier. So sabse pehle jaisa ki maine bola, high frequency response ke liye we required Miller's theorem. So what is that Miller's theorem? Miller's theorem kehta hai ki suppose aapka ye transistor hai, jis transistor ke andar hum log baat karte hain base and collector terminal. Hum base aur emitter terminal pe to jo bhi hamari voltage ya capacitance hai use count kar lete hain, but high frequency ke andar इस बेस और कलेक्टर, या अगर मैं बात करूं इफ दिस इज FET देन दिस इज योर गेट एंड दिस इज योर ड्रेन. तो बेस और गेट हो या आपका आउटपुट हो कलेक्टर और ड्रेन इन केस ऑफ FET, सो इट इज नेसेसरी टू स्प्लिट द कैपेसिटेंस बिटवीन द इनपुट एंड द आउटपुट. मींस हमें ये जो एक कैपेसिटेंस है जो इनपुट और आउटपुट के बीच में जनरेट होता है बेसिकली दोनों टर्मिनल के बीच में भी एक इंटरनल कैपेसिटेंस, उसको हमें हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में काउंट अप करना होता है, दैट इज कॉल्ड पैरासिटिक कैपेसिटेंस. राइट, अब इस कैपेसिटेंस को मिलर थ्योरम के अकॉर्डिंग हम कैसे अचीव करते हैं, वही यहां पे इस इक्विवेलेंट सर्किट में दिखाया गया है कि मिलर थ्योरम के अकॉर्डिंग ये जो आपका कैपेसिटेंस है, दिस विल डिवाइड इनटू टू पार्ट. वन इज कॉल्ड द इनपुट साइड, यानी कि सी इन मिलर बोल देते हैं, सी इनपुट साइड, एंड वन इज कॉल्ड सी आउटपुट साइड. सो इनपुट साइड में जो आप कैलकुलेशन करेंगे वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, दिस कैपेसिटेंस यानी कि जो भी हमें बेस या कलेक्टर के बीच में दिया गया है या ड्रेन या गेट के बीच में दिया गया है, वो कैपेसिटेंस मल्टीप्लाई बाय एवी प्लस वन. एंड वॉट इज दैट एवी? एवी हम लोग ने पहले ही पढ़ा है, AV is called the voltage gain. तो यहां मैं H parameter वाला voltage gain का formula use करने वाला हूं, so that we will calculate firstly AV. उसके बाद हम ये complete calculation कर सकते हैं, what is CF into AV plus 1. Similarly, output side में जो value जाएगी, this is CF multiplied by AV plus 1 divided by AV. तो अगर हम इसे approximately solve करें, तो this is approximately equal to C of F, because AV is much much greater than as compared to 1. Voltage gain हमारा ज्यादा होता है as compared to 1, तो ये part हमारा neglect हो जाएगा, तो that is equivalent to CF. But अगर आपसे कहीं 2 marks के question में पूछ लिया जाए, what do you mean by Miller's theorem, then you have to define this particular thing, कि जो हमारा input and output के बीच में capacitance लगा होता है, that will be divided into 2 part, input side, output side, या कह सकते हैं equivalent capacitance में consider किया जाता है using this Miller's theorem. इसी चीज का यूज हम आगे अपने फ्रीक्वेंसी रिस्पांस के डेरिवेशन में करने वाले हैं. तो लेट्स स्टार्ट हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पांस ऑफ कॉमन एमिटर एम्पलीफायर. सो हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पांस ऑफ कॉमन एमिटर एम्पलीफायर सेम सर्किट है जो अब तक आपने देखा होगा कॉमन एमिटर एम्पलीफायर के केस में. वही वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग यहां पे यूज की है. द कैपेसिटेंस C1 एंड C2, दीज आर द कपलिंग कैपेसिटर, एंड C इज कॉल्ड द बाईपास कैपेसिटर. सो अब हम बात करने वाले हैं इसके हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की. सो हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में जाने से पहले हमें यहां पे कंसिडर करने के पड़ेगा इक्विवेलेंट सर्किट, दैट इज विद यूजिंग मिलर्स थ्योरम. सो सबसे पहले हम यहां पे ड्रॉ करते हैं मिलर्स थ्योरम का इक्विवेलेंट सर्किट. तो यहां पे आपका V इनपुट एज इट इज है, राइट, देन उसके बाद आपका RS है एज इट इज है, देन यहां पे R1 R2 क्या हो जाते हैं, R1 R2 आ जाएंगे आपके विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, क्योंकि AC एनालिसिस में VCC क्या हो जाता है, 0. देन उसके बाद दिस इज द इनपुट साइड कैपेसिटेंस इफेक्ट, जो हमने यहां पे बेस और कलेक्टर में जब कैपेसिटेंस दिया जाता है, दैट इज द वैल्यू ऑफ CBC, हियर इट इज CBC गिवन. तो यही आपका C इन मिलर है, जो कि एज पर मिलर थ्योरम किसके इक्वल होता है, एज पर मिलर थ्योरम इक्वल हो जाएगा CBC AV plus 1, जो हमने पीछे फॉर्मूला देखा था कि दैट इज इक्वल टू CF AV plus 1. तो अकॉर्डिंग टू दिस बिकम CBC AV plus 1. उसके बाद सेकंड कैपेसिटेंस आपका CBE है, दैट इज गिवन इन द कॉन्फिगरेशन इटसेल्फ, दैट इज द कैपेसिटेंस बिटवीन बेस एंड एमिटर. सो CBE इफेक्ट हमें काउंट करना पड़ेगा. आफ्टर दैट देयर इज अ ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर के बाद यहां पे आउटपुट साइड पे जो आपका कैपेसिटेंस काउंट होगा, दैट इज सी आउट मिलर, जो कि अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू होता है आपके CF, यानी CF क्या है इसके अंदर, दैट इज CBC. तो CBC जो आपको गिवन है, उसी के इक्विवेलेंट हमारा आउटपुट साइड कैपेसिटेंस आएगा. और आउटपुट साइड में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या है, दैट इज RC पैरेलल विद RL.
राइट। तो ये हमारा हाई फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स, अगर आपको कॉमन एमिटर लिखने के लिए आया तो फर्स्टली आपको ये इक्विवेलेंट सर्किट यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा। इस इक्विवेलेंट सर्किट में आप कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं, तो अगर मैं सबसे पहले बात करूं व्हाट इज सी इन मिलर, मैंने भी आपको बताया दिस फॉर्मुला बिकम्स सीबीसी एवी प्लस वन, सी आउट मिलर दैट इज सीबीसी एवी प्लस वन डिवाइड बाई एवी जो कि अप्रॉक्सिमेटली सीबीसी के इक्वल होगा, एंड एवी दिस इज द वोल्टेज गेन वेयर वी कैलकुलेट वोल्टेज गेन, एवी एवी इज कैलकुलेटेड बाय द वोल्टेज गेन एच पैरामीटर फॉर्मुला। अगर आप एच पैरामीटर के लेक्चर्स को देखेंगे आपने नोट डाउन करे में होंगे फॉर्मुले, सो आप वहां से उस फॉर्मुले को देख सकते हैं। और यहां पे HOE into RL मर्वी लेस देन 0.1 कंसीडर होता है, तो ये अप्रॉक्सिमेटली हाइब्रिड पैरामीटर्स काउंट होते हैं। तो आप आगे लेक्चर्स में देखेंगे, मैं वहां पे आपको पूरी टेबल शो करूंगा कि अप्रॉक्सिमेट हाइब्रिड पैरामीटर जब हम आगे मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में जाएंगे वहां पे भी यूज होंगे। तो ये फॉर्मुला बेसिकली बना वहीं से है, बट एक चीज हमने इसमें नेग्लेक्ट करी है, दैट इज HO into RL जो इस फॉर्मुले में और भी होता है अगर आपने फॉर्मुला मैच करें तो, राइट। सो इस फॉर्मूले से मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा एवी, दैट इज एचएफई इज गिवन इनटू योर एचएफई इज इक्वल टू बीटा होता है, तो दिस इज करंट गेन, फॉरवर्ड करंट गेन एचएफई हमने पढ़ा था। आर नॉट जो होगा इक्विवेलेंट आर नॉट क्या है, दैट इज आरसी पैरेलल विद आरएल, तो आरसी पैरेलल विद आरएल हो जाएगा आउटपुट साइड रेजिस्टेंस। और इनपुट साइड पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कौन होगा, दिस इज इनपुट रेजिस्टेंस एचआईई और आर1 और आर2 का पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो ये हमारा इनपुट साइड इक्विवेलेंट काउंट होगा जिससे हम इस एवी को कैलकुलेट करेंगे। सो सारी वैल्यूज आपके सर्किट में गिवन है, क्योंकि मैं यहां पे ये जो क्वेश्चंस लेके चल रहा हूं, ये जो पार्ट लेके चल रहा हूं, इसे न्यूमेरिकली कवर कर रहा हूं, बिकॉज अगर थ्योरेटिकली भी आता है तो आप इस न्यूमेरिकल के थ्रू ही इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो बहुत इजी लगता है, राइट। तो सारी वैल्यूज सर्किट में अवेलेबल है, नाउ कैलकुलेट द वैल्यूज। तो सबसे पहले आपने सी इन मिलर की वैल्यू, सबसे पहले एवी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे टू कैलकुलेट द सी एंड सी आउट, राइट। तो एवी की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करी, दिस इज एचएफई, बीटा की वैल्यू 100 है, आरओ की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली, दिस इज 2.2 पैरेलल विद 10K, राइट। एंड आरआई इज इक्वल टू एचआई आर1 आर2, तो 1.16822 पैरेलल कैसे सॉल्व होता है वो मैं आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर बता चुका हूँ, सॉल्व कीजिए गेट दिस वैल्यू। एंड वंस वी कैलकुलेट दिस एवी देन आई कैलकुलेट दिस सी इनपुट एंड सी आउटपुट, दैट इज इक्वल टू सीबीसी एवी प्लस 1, तो सीबीसी इज गिवन इन द क्वेश्चन, दैट इज 4 पिको फैराड मल्टीप्लाई बाय दिस गेन वैल्यू, सो आई गॉट दिस वैल्यू। एंड सी आउट मिलर इज अप्रॉक्सिमेटली इक्वल टू सीबीसी, क्योंकि मैंने बताया था एवी आपका नेग्लिजिबल हो जाता है, ग्रेटर देन 1 है, अप्रॉक्सिमेटली इक्वल टू सीबीसी, तो ये हमारी सीबीसी की वैल्यू हो गई। सो इसमें फर्स्ट स्टेप ये बढ़ जाता है कि आपको एक इक्विवेलेंट सर्किट बनाना है, वहां से सी इनपुट और सी आउट मिलर को कैलकुलेट करना है। अब जब ये पोर्शन आ जाएगा उसके बाद में हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में सेम चीज, दैट इज द इनपुट क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी, व्हाट इज द इनपुट कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, सो वही सेम चीज यहां पे भी है। इक्विवेलेंट सर्किट होता है हमारा 1/2πRC, तो यहां पे मुझे सी का भी इक्विवेलेंट चाहिए और आर की भी इक्विवेलेंट चाहिए कि मुझे वैल्यू क्या पुट करनी है। तो अगर हम अपने उसी सेम सर्किट को लेके यहाँ पे आए जो हमने अब तक देखा है कि दिस इज अवर इक्विवेलेंट सर्किट, तो इस सर्किट के अंदर व्हाट इज द इनपुट साइड रेजिस्टेंस, दिस इज आरएस पैरेलल विद आर1 आर2 पैरेलल विद एचआईई जो यहाँ पे होता है, सो दिस इज द इनपुट साइड इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आरएस पैरेलल विद आर1 पैरेलल विद आर2 पैरेलल विद एचआईई, ऑल द वैल्यूज आर गिवन इन द क्वेश्चन, वो सारी वैल्यूज यहाँ पे रखनी है, उसके बाद हम वैल्यू कैलकुलेट कर पाएंगे। सिमिलरली व्हाट इज सी, इफ यू रिमेंबर लो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, वहां पे सी के अंदर केवल और केवल क्या काउंट होता था, C1 काउंट होता था या C2 काउंट होता था आउटपुट के केस में, बट यहां पे सी कौन होगा, यहां पे सी होगा इस इक्विवेलेंट सर्किट के लिए कि दिस इज सी इन मिलर और इसके साथ पैरेलल में लगा है CBE। तो इफ यू रिमेंबर जब दो कैपेसिटेंस पैरेलल में लगे होते हैं तो इनका इक्विवेलेंट क्या होता है, जी हां कैपेसिटेंस रेजिस्टेंस के अपोजिट वर्क करता है। अगर मैं सीरीज ऑफ पैरेलल की बात करूं तो यहां पे जो कैपेसिटेंस इक्विवेलेंट होगा दैट इज सिंपली एडिशन ऑफ दीज टू, दैट इज CBE प्लस CN मिलर। ऑल वैल्यूज हमारे पास कैलकुलेटेड हैं, केवल वैल्यूज को पुट करना है, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ इनपुट क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी या कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, राइट, दैट इज इनपुट साइड। नाउ सिमिलरली आउटपुट साइड, तो आउटपुट साइड के लिए क्या होगा, दिस इज 1/2πRC। अब आउटपुट साइड में कौन है, अगर आप इस सर्किट में देखोगे सो इसमें आउटपुट साइड कौन कैपेसिटेंस है, दैट इज सी आउट मिलर, और आउटपुट साइड पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या है, दैट इज आरसी पैरेलल विद आरएल, राइट। तो केवल ये फॉर्मूला आपको यहाँ पर रिप्लेस करना है, आर की जगह आरसी पैरेलल आरएल, सी आउट की जगह सी की जगह सी आउट मिलर, ये वैल्यूज आपने पुट की, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ आउटपुट फ्रीक्वेंसी, और इसी के साथ आप इन दोनों फ्रीक्वेंसी का यूज करते हुए आउटपुट साइड का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स दिखा सकते हैं कि दैट इज माई इनपुट कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, मतलब FC, दैट इज फर्स्ट कट ऑफ इनपुट साइड क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी, और उसके बाद गेन -20 dB से डिक्रीज हुआ, देन उसके बाद 22.1 MHz, आफ्टर दैट द गेन विल डिक्रीज बाय -40 dB पर डिकेड, मतलब गेन हमेशा फ्रीक्वेंसी के बाद -20 dB के डिकेड में इंक्रीज हो जाता है, स्लोप इंक्रीज हो जाता है, गेन और तेजी से डिक्रीज करता है, राइट। सो दिस इज हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑफ कॉमन एमिटर एम्पलीफायर। मैं फिर यहां पे कहूंगा टॉपिक्स बहुत ऐसे हैं कि एकदम
थ्योरेटिकली एक्सप्लेन कर पाना बहुत मुश्किल है, इसलिए मैंने यहाँ पे इन्हें न्यूमेरिकल्स के साथ लिया है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में भी अगर यहाँ से क्वेश्चन उठता है या तो आपसे क्लियरली पूछा सकता है एक्सप्लेन द फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑफ कॉमन एमिट एम्पलीफायर, तो कॉमन एमिट एम्पलीफायर है, यू विल टेक दिस टाइप ऑफ सर्किट, वैल्यूज आप जो मर्जी वहां पे ले लीजिएगा, याद रह जाती है आपको, बहुत अच्छी बात है, नहीं भी याद रहती तो जो मर्जी वहां पे लीजिए, उसके बाद आपको बेसिकली ये सारी कैलकुलेशन करके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स को ड्रॉ करके दिखाना है। और अगर बाय द वे इस पर न्यूमेरिकली पुटअप हुआ तो सारे फॉर्मूले बिल्कुल अलग से रखिएगा, क्योंकि एज इट इज केवल आपको वैल्यू चेंज करनी है और उसके बाद आप उसको एज इट इज शो कर पाएंगे, राइट? सो इस लेक्चर में यहीं तक, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पांस ऑफ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर, जैसे हमने लो फ्रीक्वेंसी रिस्पांस किया था, इन द सेम बेस हाई फ्रीक्वेंसी रिस्पांस ऑफ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर। तो सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर, स्टे ट्यून्ड विद मी, थैंक यू।